असलमकम तो जनाब आज हम आपके लिए लेकर हाजिर है पेशावर का स्पेशल शादियों में बनने वाला सूजी का हलवा की बहुत ही वी आई पी रेसिपी बहुत ही ईजी तरीके से पाँच किलो सूजी से आज हलवा की रेसिपी आज के साथ आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं तो देखिए ये लुक बहुत ही मज़ेदार दूध सूजी कोया बादाम, अखरोट पिस्ता इंशाल्लाह सब कुछ इसमें डालेंगे बहुत ही आसान तरीका का है दावत के लिए आप घर में भी बना सकते पाँच किलो सूजी से तकरीबन तीन सौ लोगों के लिए तो बसमिल्लामान सबसे पहले देखने हमने तकरीबन चार किलो घी डाला और एक किलो इसके साथ हम देसी घी डालेंगे तो चार किलो डालडा घी और एक किलो हम देसी घी डालेंगे तो देसी घी अगर आपके पास ना हो तो आप डालडा घी का इस्तेमाल कर सकते हैं यानी पाँच किलो एक किलो सूजी के लिए एक किलो घी की ज़रूरत होती है तो घी को अच्छे तरीके से हम गरम करेंगे और जैसे घी हमारा गरम होता है तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे सूजी तो टोटल पाँच किलो सूजी हमने यहाँ पे ऐड किए तो दोस्तों सूजी को अच्छे तरीके से हम भूनेंगे फ्राई करेंगे तकरीबन 10 से 12 मिनट तक तो चम्मच को हमने इसमें यहाँ पे मसलसल चलाते रहना है अच्छा दूसरी जानब ये हमने एक गुलाब और की गुलाब की बोतल ली है छोटी सी इसमें हम लेमन कलर येलो फूड कलर वो हमने ऐड किया और अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसको हमने दूध में डाला है तो टोटल पाँच लीटर दूध है इसमें हमने ये आर कि गुलाब में लेमन कलर डालकर लेमन फूड कलर डालकर इसमें अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर दिया पाँच किलो दूध में बकाया हम इसमें डालेंगे पानी तो ये मिक्स हो गया अब यहाँ पे हम इसमें शामिल करेंगे अलायची तो अलायची को कूट कर तकरीबन 30 ग्राम ये इलायची थी तो इलायची को अच्छी तरह से इस तरीके से कूट कर ये भी हमने डाल दिए अच्छा सूजी जैसे थोड़ी सी चार पाँच मिनट हो गए तो यहाँ पे हमने इसमें गोंद डाला है एक ज़बरदस्त और अच्छे से फ्लेवर के लिए इसके और भी बहुत से फ़ायदे कमर जोड़ों का दर्द ये भी इससे कम हो जाता है गोंद से तो गोंद को भी हम इसे पकाएंगे टोटल तकरीबन 12-14 मिनट टोटल लगेंगे चार पाँच मिनट हमने सूजी को पहले बुना था और गोंद डालने के बाद 10 मिनट हम मज़ीद इसे फ्राई करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों पिस्ता बादाम अखरोट तीनों पाँच पाँच सौ ग्राम यानी आधा आधा किलो हमने ये अच्छे तरीके से वॉश किए थे अखरोट के नट्स बादाम के नट्स और जो पिस्ता है इसके नट्स पाँच पाँच किलो और यहाँ पे टूटी फ्रूटी मिक्स ग्रीन और रेड कलर में एक किलो हमने ये लिए इसको भी अच्छे तरीके से हमने वॉश कर लिया और इसको भी इसके ऊपर हमने रख दिया ये इसमें हम कुछ दरम्यान में शामिल करेंगे कुछ ऊपर गार्निशिंग के वक्त हम ये शामिल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हमारी सूजी तकरीबन हो गई है रेडी ये इस हद तक इस स्टेज पे ये आपको नज़र आ रहा है कि कलर यहाँ तक आ जाए तो तब हम इसमें ऐड करेंगे पानी दूध और चीनी ऐड करेंगे तो टोटल आठ किलो हमने यहाँ पर चीनी शामिल किए इसके साथ जो पाँच किलो दूध में हमने कलर और गुलाब में डाला था वो शामिल किया है और बकाया का तकरीबन साढ़े बारह लीटर हम इसमें मज़ीद पानी शामिल करेंगे तो दोस्तों एक किलो सूजी के लिए साढ़े तीन लीटर पानी की ज़रूरत होती है और डेढ़ किलो चीनी की ज़रूरत होती है तो पानी के बजाय अगर आप कुछ दूध डालना चाहें साढ़े तीन लीटर में एक लीटर दूध तो बकाया का ढाई लीटर पानी आप ऐड कर सकते हैं यानी टोटल साढ़े तीन लीटर पानी और डेढ़ किलो चीनी एक किलो सूजी के लिए एक किलो घी की ज़रूरत होती है तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो ड्राई फ्रूट्स थे उसमें कुछ आधे से कुछ कम हमने यहाँ पे इस स्टेज में डाल दिए ताकि इसके साथ ये कुक हो जाए तो जैसे इसमें थोड़े से बुलबुले उठने लगे थोड़ा सा उबाल आ जाए इस हलवा में सूजी में तो तब हमने इसको उतार लेना ये आपको नज़र आ रहा है अगर कोयले वाला सिस्टम ना हो गैस हो तो आप बिल्कुल हल्की आंच पे धीमी आंच पे इसके बाद रख सकते हैं तकरीबन 15 से 20 मिनट तो यहाँ पे इसके नीचे ही आपको नज़र आ रहा है जलता कोयला हमने रखा है तो 15 या 20 मिनट में ये अच्छे तरीके से दम हो जाएगा और बिल्कुल एकदम हमारा लोहा माशाला बन जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर हमने चार मग़ज़ तीन ग्राम चार मग़ज़ ये भी डाल दिए इसके ऊपर तो डालने के बाद इसके ऊपर पानी हम इस तरीके से गुजारेंगे ताकि कोई धूल मट्टी वगैरह इसके ऊपर हो तो वो ख़त्म हो जाए तो दोस्तों यहाँ पे अलवे को हमारे जो दम पे हमने लगाया था इसको तकरीबन 15-20 मिनट हो गए इसको थोड़ा सा हमने मिक्स कर लिया है और जो कोया है अब दो किलो कोया हमने लिया है अगर कोया आपके पास हो तो उसके साथ इसका टेस्ट जायका बहुत ही ज़बरदस्त लाजवाब आता है अगर ना हो तो कोई ज़रूरत नहीं टोटल ऑप्शनल है आप सिर्फ ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी ड्राई फ्रूट आपके पास हो कोपरा मूँगपली बादाम मिक्स वाला जो होता है वो ये कोई भी किस्म के आपके पास अवेलेबल हो तो आप इसके ऊपर डाल सकते तो सारा ड्राई फ्रूट हमने डाल दिया थोड़ा सा इसको डक के कवर करके रख देंगे 10-20 मिनट के लिए जब तक हम इसको प्लेटों में ना निकाल लें तो दोस्तों यहाँ पे देखिए माशाल्लाह से हमारा हलवा बिल्कुल रोड रेडी है आपको इसका लुक दिखाए तो दोस्तों उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी जाते जाते वीडियो ज़रूर लाइक करें शुक्रिया अल्लाह हाफिज़